लिनोवो का लैपटॉप है आइडिया पैड 3 15IIL05। आज हम इसमें कौन सी हार्ड डिस्क, कौन सी रैम और किस तरह की SSD लगती है इसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले हमें सारे स्क्रू हटाने हैं। ये 1 2 3 4 और 2 6 और 1 3 9 स्क्रू हटाने। फिर इसके बाद स्क्रू हटाने के बाद इसको इस तरह खोलना है, देख सकते हो। इसको यहाँ से पकड़ना है, उसको बड़े ही प्यार से इस तरह से खींच लेना ऊपर की तरफ। इस तरह से आपके आराम से लैपटॉप खुल जाएगा। इसके अंदर आपके DDR4 रैम लगेगी और जो आपकी SSD है M.2 लगेगी। और इसकी जो आपके अंदर इंटरनल हार्ड डिस्क अवेलेबल है वो SATA है 1 TB की। तो आप प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो।